राइट नाउ तबरीज़ में हूँ। तबरीज़ से निकलने की तैयारी कर रहा हूँ यार, और हालत ख़राब है, सेहत अभी भी ठीक नहीं है। 3 दिन हो गए हैं हॉस्पिटलाइज हुए। और ये जो सामने है ये मेन अट्रैक्शन है यहाँ का, जो तबरीज़ का है। ब्लू मॉस्क भी बोला जाता है इसको, और गेटवे ऑफ ईरान भी बोल सकते हो आजकल आप इसको। तबरीज़ बाज़ार की तरफ चल के आते हैं यार, क्योंकि पिछले एक हफ्ते में जो वाट लगी है वो वाट नहीं लगनी चाहिए। मैं ग्लव्स का जुगाड़ करने के चक्कर में हूँ। ग्लव्स, क्योंकि बाकी चीज़ तो फिर भी मैनेजेबल है, एक ऊपर एक पहले। ग्लव्स ना हो तो फिर आपको है ग्लव्स वो लेदर के हैं, पर उसके अंदर से ठंड आती है। अदरवाइज़ तो भाई अब रिस्क लेने की हिम्मत नहीं है। सेहत इतनी डाउन हो रही है ना कि पूछो मत। ठंडी में मक्की के दाने, और वो भी गरम गरम उबले हुए, खाने का अलग ही मज़ा है। 40 रुपए का दिया भाई ये गिलास, एक छोटा सा भर के दिया पर बंदे ने। उसमें बटर डाल के, नमक डाल के, और मज़ा आ गया सुन के। आप लोग भी खाइए, आइए और सब्ज़ी का मज़ा लीजिए भाई। जिस देश में अभी भी लोग सिटी सेंटर के अंदर गधे के ऊपर संतरे बेचने आ रहे हो तो कितना डेवलप हो लिया होगा वो देश। अरे मजाक कर रहा हूँ यार। दोनों चीज़ें हैं यार, डेवलप है, पर यहाँ की मुझे लगता है जैसे यहाँ की पॉलिटिक्स की वजह से थोड़ा पीछे रह गया। यहाँ के लोग कहते हैं कि अभी हम पेरिस का मुकाबला करते थे फैशन में और सब चीज़ों में, पर जब से इनकलाब आया है तो हमारा इनकलाब निकल गया भाई। तो ऐसा भी है, कई बार आज़ादी महंगी पड़ती है। इमाम कामिनी माशाल्लाह मस्जिद है यार, और ये मेन अट्रैक्शन है यहाँ का। म्यूनिसिपलिटी बिल्डिंग, निकदाल हाउस, संजस म्यूज़ियम, हैदरजेदा हाउस। तो 4-5 अट्रैक्शन इधर है। कादाकी कादिलिन बहमान हाउस, यार नाम ही मुझे तो पढ़ना नहीं आ रहा। कुछ सर्दी की मेहरबानी है। तो इवन कैमरा नहीं पकड़ा जा रहा यार, ग्लव्स नहीं डाले हुए, हाथों की हालत देखो। एक्चुअली हम 0 डिग्री वाले के यूज़ टू नहीं है ना, हम तो 0 डिग्री को देखने के लिए तरस जाते हैं और भागते हैं वहाँ पे। कुल्लू मनाली मेरे लेफ़्ट साइड में है ये तबरीज़ की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की बिल्डिंग है, और ये भी एक पूरा यूरोपियन स्टाइल से आर्किटेक्ट से बनी हुई बिल्डिंग है। मैं पहले सड़क क्रॉस कर लूँ। ट्रैफिक रूल माशाल्लाह ज़्यादा से बढ़िया नहीं है, पर काम चलाया जा सकता है। ये दूर से दिख रही है यार म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की बिल्डिंग, और पुलिस वाले बातें उतार रहे हैं। टाइम अभी दिन के 1 बजा हुआ है, और मैंने सोचा जाने से पहले थोड़ा सा घूम लिया जाए, पर जिस हिसाब से कंडीशन है यहाँ की तो, और हेल्थ है अपनी, शायद ना तो जाना हो पाएगा और ना ही घूमना हो पाएगा, क्योंकि निकला हूँ बाहर और सांस थोड़ा थोड़ा खींचने लग गया अगेन। तो 3 दिन के बाद में भी ये हालत है। तो इन शहीदों को भी सलाम भाई, इन्होंने जो मतलब इज्जत शहीदों को दी है ना, रियली सैल्यूट करने को दिल करता है यार ईरानियों को। बाकी तो ईरानी हैं ऐसे कि कुछ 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 ये जुगाड़ भी हम इंडियन नहीं कर सकते हैं बीच में से निकलने वाला, पर यहाँ पे यार कोई करता है यार। ये देखिए स्टैचू बना के रखा हुआ। मसाले की मार्केट है यार, बड़ी प्यारी खुशबू आ रही है मसालों की। ऐसी खुशबू तो अपने हल्दी की और की जो नहीं आती वैसी खुशबू आती है। सारे मसाले हैं, सौंठ वोंठ सब कूट के रखा हुआ। अपना
ग्वार पाठा इतना फेमस कर दिया भाई। इतनी सर्दी है, चाय लिए चाय भी साथ के साथ ठंडी हो जाती है यहाँ पे। और आपको अभी भी टेलीफोन बूथ जगह जगह लगे हुए मिलते हैं पूरे ईरान में जहाँ से आप अपने लोकल कॉल कर सकते हो। ट्रैफिक माशाल्लाह बहुत है यहाँ पे यार। और तबरीज़ के बाज़ार देखने लायक है रियली। मतलब तबरीज़ के बाज़ार पूरे ईरान में एक्चुअली क्या होता है कि तबरीज़ के बॉर्डर लगता है, एक तरफ अर्मेनिया, अज़रबैजान और आपका तीसरा तुर्की, तो तीनों कंट्री से माल इंपोर्ट होके और पूरे ईरान में जाता है। तो इसलिए बड़ा फेमस है, एक बिज़नेस हब भी है। और इंडस्ट्री की तो पूछो मत तबरीज़ में कितनी है। इंडिया एक दिन में 1000 कार बनाती है मारुति। यहाँ पे एक इटली की कंपनी है जिस पे पाउगोट यार नाम बोलना नहीं आता उसका मुझे, वो है, वो 1500 कारें डेली बनाती है और यहाँ पे भी यूज़ होती है और एक्सपोर्ट भी होती है। जो कार है वो कंपनी कौन सी है मैं दिखाऊं तुम्हें, ये वाली। 80% जो मार्केट पे कब्जा है वो सिर्फ इसी कार का है, इसी कंपनी का है। देख लो यार नाम क्या है, प्रोनाउंस भी करके बताना कि कैसा है, क्या नाम है ये। मुझे तो बोलना नहीं आया, हिंदी में लिख के बता दो यार नीचे कैसे बोलते हैं इसको। Everyone know in Iran is about Basanti, Gabbar Singh and Dhanno. And right now I am here for the currency exchange। मुझे कुछ exchange करवाना थे और आज मार्केट रेट बहुत डाउन है, बहुत डाउन है। कितना डाउन है मैं बता ही नहीं सकता। और ऐश्वर्या जैसे ऐश्वर्या राय, एज एवरीवन इज, वो अलग अलग सब अलग अलग एक्टर के फैन हैं लोग यहाँ पे। कोई ऐश्वर्या राय के तो अंकल अमिताभ बच्चन, गब्बर सिंह। ओके थैंक यू, शुक्रिया, बाय बाय। वैसे एक चीज़ है यार, आप लोगों को बताना भूल गया, जो ये चाय पिए ना, चाय पीते एनर्जी लेवल बिल्कुल सही हो गया है, सांस में भी दिक्कत कम हो गई है। वो पता क्या है, आप कुछ ना कुछ खाते पीते रहो तो अच्छी बात है, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी आपको। क्या होता है, ठंड में प्यास लगती नहीं है, और प्यास नहीं लगेगी तो आपको महसूस नहीं होगा, और महसूस नहीं होगा तो आप कुछ खाओ पियोगे नहीं, और खाओ पियो नहीं गए तो सांस में दिक्कत होगी, डिहाइड्रेशन हो जाएगी। एक्चुअली मेन चीज़ क्या है कि सांस में दिक्कत जो होती है वो डिहाइड्रेशन की वजह से होती है। आए हैं तो सब्जी मंडी में कैसे भी चक्कर मारना बनता है। गाजर सब्जी मंडी पूरी बढ़िया सब्जी बाजार है, ये भी ना ऊपर से कवर्ड बाजार है। ये ओके है भाई, कोई बताएगा क्या है ये? अनार और संतरा तो बड़ा फेमस है यहाँ का, हर जगह आपको अनार और संतरे के स्टॉल लगे हुए मिलेंगे। और एक ये बीन, केला महंगा है। वो हमारे माउंटेन ट्रेकर वाले वरुण भाई हर जगह आपको केले ही दिखाते हैं, केले का रेट दिखाते हैं। मैं उनका ग्रेट फैन हूँ, वो अच्छा व्लॉग बनाते हैं और मैं उनसे थोड़ा बहुत सीखा भी हूँ कि भाई कैसे बनाते हैं, बोलने का सेंस, उनका सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छी है। और वही, और मैं उनको जब उनके 1.5 लाख के करीब सब्सक्राइबर थे तब से फॉलो करना है। उससे पहले तो सच्ची बताऊं तो मुझे भी यूट्यूब का पता ही नहीं था यार कि यूट्यूब क्या सौदा होता है। खैर कुछ कोशिश करोगे तो ही सीखोगे, और अभी हम लर्नर हैं, स्टिल लर्नर हैं। 1 साल हो गया तो क्या हो गया मेरे भाई, लर्निंग की कोई उम्र थोड़ी होती है, सीखते रहेंगे, चलते रहेंगे। और लोग बड़े फ़ैन हैं अंगूठियों के, इनके पत्थर हर किसी की उंगलियों में आपको ये दिख जाएंगे। ये एक्चुअली हमारे इंडिया में भी नवग्रह की तरह माना जाता है, इसी तरह यहाँ के लोग भी इस चीज़ को मानते हैं बहुत ज़्यादा। कुछ लिया है, मजबूरी में लेना पड़ा, ये ग्लव्स लेने पड़े हैं। लिटिल बिट एक्सपेंसिव है पर मजबूरी में है। और ये एक्चुअली कॉपी है, इट्स नॉट ओरिजिनल ना, पर ये कॉपी हर जगह अवेलेबल है, यहाँ पे भी अवेलेबल है। तो इसका मतलब चाइना ने अच्छा खासा कब्जा होल्ड कर रखा है अपने पूरी मार्केट के ऊपर कॉपी बनाने में।
बट आई थिंक दिस कॉपी फ्रॉम तुर्की और फ्रॉम चाइना। China. चाइना, इट्स अ चाइना मेड कॉपी। तो अंकल ने मुझे ये दिया है। तो बट अब पेंटिंग यार, क्या पेंटिंग बनाई है ना। रोड साइड पे ऐसी ऐसी पेंटिंग बहुत सारी मिलेंगी, बहुत सारी। ये देख के मज़ा सा आ जाता है। और आपको यहाँ पे डॉलर और को बेचने वाले हर जगह जगह, ये जितने भी लोग खड़े हैं सब डॉलर खरीदने वाले हैं, डॉलर बेचने वाले हैं। तो आप बेच सकते हो, खरीद सकते हो डॉलर जितना भी आपके पास में है। पर हम तो लंगड़ बाबा। गुड मॉर्निंग, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल भाई। हालत देख रहे हो और ये तकिया भी देख रहे हो, ये बेड भी देख रहे होगे। कुछ लगा कहाँ हूँ मैं? गैस करो ना, हॉस्पिटल में हूँ यार। जब से तेहरान से चला हूँ पंगे पंगे हो रहे हैं यार। यहाँ पहुँचा तो शहर से बाहर ही मेरे को 7 बज गए थे उस दिन। तो दिखाऊँ आपको, वो सामान में पड़ा है। अपना जो साइकिल का हैंडल है दोनों का, उसके ऊपर एक कैमरा लगा रखता हूँ मैं। वो जो मेरा पुराने वाला GoPro 5 नहीं था, वो वाला उसके ऊपर लगा के रखता हूँ। रास्ते में क्या हुआ था कि GoPro 7 में जो मेमोरी कार्ड था वो 128 GB का था, वो मैंने उसमें डाल दिया था, वो भर गया था और वो उसमें डाल लिया था। एक साहब आए, मैं किसी से रास्ता पूछने के लिए गया क्योंकि फ़ोन था नहीं मेरे पास में। मैं बिना ही फ़ोन पहली बार इतना राइड किया, इतना एडवेंचरस राइड था। पर एक साहब आए, उसने वो GoPro को यूँ करके यूँ तोड़ा और लेके चले गए। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है ईरान का वो इतना अच्छा नहीं रहा भाई। मैं नोमैडिक बाइक का भी देख रहा था दीपांशु का कि उनका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा, बहुत प्यारा था। पर मेरे केस में तो उल्टा हुआ है। मेरा पहले आईफोन चला गया। मैं दिखा दूँ आपको, मैं दिखा दूँ। हाँ, मेरे पास तो FIR की कॉपी है। एक तो ये आपको दिखा दूँ, ये तो अपने फ़ोन वाली है और दूसरी भी यहीं पड़ी है कि मैं उठाता हूँ। हाँ, दूसरी ये रही, दूसरी ये जो मैंने GoPro के लिए करवाई। पर हुआ क्या, फिर मैं सोचा कि चलो अब हो गया जो हो गया, सारा डाटा गया। मैं हॉस्टल में आ गया। एक हॉस्टल लिया मैंने $4 में और मैं उसमें रुका। रात को अचानक एग्जॉशन हो गई, सांस में दिक्कत हुई। तो मुझे लगा कि कोई ना कोई दिक्कत, चेस्ट इन्फेक्शन हो गया कोई। तो हॉस्टल वाले ने बताया कि पास में एक हॉस्पिटल है, आप वहाँ चले जाइए। मैंने डॉक्टर से बात की, उसने मुझे ये रूम दे दिया भाई। तो मैंने बताया कि मैं भी डॉक्टर हूँ और ऐसे ऐसे ट्रैवल कर रहा हूँ। तो उसने कहा कि आप यहीं रहिए हॉस्पिटल में ही, जैसे भी होगी कोई दिक्कत होगी और होगी, और आपका सामान भी मैं यहीं मंगवा लेता हूँ। तो उस डॉक्टर ने मेरी बड़ी हेल्प करी और राइट नाउ मैं हॉस्पिटल में हूँ और यहीं पे रह रहा हूँ। और ये सामान पड़ा देखो अपना। तो मैं सोच रहा हूँ कि कल यहाँ से निकल जाए, जितना भी हो सके कल घूम के परसों निकला जाए, तो जल्दी हम पहुँच जाएं आर्मेनिया। मैं तो थैंक यू कहूँगा इस डॉक्टर का कि जिसने मुझे इतनी हेल्प करी यहाँ पे। देखो इरानियन पीपल इज़ सो नाइस, बहुत अच्छे हैं यार, बहुत अच्छे हैं। एक्चुअली छीन लिया पर एक इमेज, देश की इमेज तो आप ख़राब कर ही रहे हो कि बाहर से बंदा आया उसका आप सामान छीनते हो। वो एक पूरी उम्र उस के ऊपर ठप्पा लग जाएगा। कभी भी अब जब मैं कभी भी कुछ लिखूंगा, ब्लॉग लिखूंगा, कुछ भी लिखूंगा, तो मेरा ईरान एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, तो कितना बड़ा धब्बा लगेगा ईरान के एक्सपीरियंस पर। ये चीज़ सोच के मुझे भी लगता है कि हमारे इंडिया में भी लोग सारे बहुत सारे आते हैं, उनके साथ भी लूट खसोट होती है। तो वो लोग कितना गंदा एक्सपीरियंस लेके जाते होंगे ना हमारे देश से। तो मैं तो अपने देशवासियों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसा मत करो यार, कम से कम फॉरेनर्स के साथ तो बिल्कुल मत करो। देखो गरीबी है, ज़रूरत है, सब चीज़ें हैं, पर एक अपने देश की इमेज आपके हाथ में है दोस्तों, तो बनाए रखना इस इमेज को। और वैसे भी हम इंडियंस तो कहते हैं अतिथि देवो भव।